क्या खर्राटे से मस्तिष्क में सूजन हो सकती है? गहरी नींद में, चूंकि जब आप नींद में जाते हो तो आपकी बॉडी एक सर्टेन अमाउंट में ऑक्सीजन को लेना और छोड़ना प्रारंभ करती है। वो इसलिए क्योंकि दिन की क्रियाओं में आपकी सांस में बहुत फ्लक्चुएशन हुई। तो यदि आप नोट करें, बहुत डीप स्लीप में जब आप जाने लगते हो तो कभी कभी बॉडी बहुत गहरी सांस लेने की कोशिश करती है। जब वो गहरी सांस लेने की कोशिश करती है तो आपका ये ट्रैक एनफ नहीं महसूस करता, ये ट्रैक आपको प्रॉब्लम क्रिएट करने लगता है। और वैसे भी जो कफ डोमिनेंट लोग होते हैं, जो बहुत स्ट्रेसफुल नेचर के लोग होते हैं, जिनकी एक्सट्रीम मेमोरी शार्प होती है, जो बहुत इमेजिनेशन के मोड पे होते हैं, जो बहुत स्वप्न देख रहे होते हैं, जिनका बहुत वेट हाई होता है, ज़्यादा होता है, जिनको बहुत ज़्यादा जुखाम होता है, जिनका बहुत गले का एरिया में जुखाम फंसी हुई होती है, इन सबों को टॉन्सिल बहुत बढ़ा हुआ होता है, इन सबों को ये प्रॉब्लम्स आने की संभावनाएं होती हैं। तो जब आप सांस को प्रॉपर नहीं लेंगे तो होगा क्या? इस पूरे बॉडी में मेजर पोर्शन ब्रेन, जो ऑक्सीजन की कंजम्पशन सबसे ज़्यादा करता है, वो कंजम्पशन नहीं कर पाएगा, उसको आप पूरा प्रॉपर सप्लाई नहीं दे पा रहे हैं। ऑब्वियसली ब्रेन को रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। यदि ब्रेन को रिलैक्सेशन नहीं मिल रहा है तो ब्रेन में इन्फ्लेमेशन 100% बढ़ेगी। यहाँ तक कि ब्रेन में ही नहीं, बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ेगी। इसीलिए मैं हमेशा जब अपने स्टूडेंट से पूछता हूँ कि सुबह उठ करके फ्रेश फील करते हो या नहीं, तो उसमें 90% लोग ये कहते हैं फ्रेश फील नहीं करते। जब मैं ये कहता हूँ कि क्या आपको नींद प्रॉपर आती है या नहीं, तो बहुत सारे लोग कहते हैं नींद आती है। लेकिन जब मैं उनसे दोबारा ये पूछता हूँ कि जब आप सुबह उठते हैं तो क्या फ्रेश फील करते हैं, तो गहरी नींद वाले भी ये बोलते हैं कि हम सुबह उठ करके फ्रेश नहीं फील करते। इसका अर्थ है कि कहीं न कहीं उनके ब्रेन में, उनके बॉडी में इन्फ्लेमेशन हुई है रात में, कहीं न कहीं वो खर्राटे या सांस में बाधा पहुँचने से उनको समस्या हो गई। तो इसीलिए सुबह उनकी बॉडी, उनकी मसल्स, उनकी सेंसेस, उनका ब्रेन प्रॉपर रिलैक्सेशन स्टेट में नहीं हो। यदि टेक्निकली देखो तो ब्रेन इन्फ्लेम्ड है, लिवर इन्फ्लेम्ड है। हो सकता है मेडिकली चेकअप कराने से वो इन्फ्लेमेशन का सर्टेन लेवल ना मिले, लेकिन आप इन्फ्लेमेशन की ओर बढ़ रहे हैं। यदि आपको 2 दिन न सुलाया जाए या एक ही दिन न सुलाया जाए और आपके बॉडी को चेक किया जाए तो आपको 100% इन्फ्लेमेशन दिखेगी। सेम वे, यदि आपकी स्लीप प्रॉपर नहीं हो रही है, बीच बीच में बाधाएं आ रही हैं, और खर्राटे वालों को तो हर 10-15 मिनट में, 20 मिनट में डीप स्लीप में जाते हैं, फिर खर्राटा आता है, फिर ब्रीदिंग रुकती है, कुछ लोगों को तो ब्रेथ ही रुक जाती है, कुछ लोगों को आंख पलटने लगती है, कुछ लोगों के बहुत ज़्यादा जैसे कि हाथ पैर मरोड़ने लगते हैं, इवन कि स्लीप के समय, खर्राटे के समय। तो इसका अर्थ है कि इन्फ्लेमेशन बढ़ रही है। उस इन्फ्लेमेशन से बचने की हमें ज़रूरत है। हम शब्द स्वेलिंग शब्द कहते हैं। स्वेलिंग का मतलब कि बहुत ज़्यादा फूल जाना, उसकी इमेजिनेशन ना करें, पर इन्फ्लेमेशन शब्द ज़्यादा बेहतर है इसके लिए। मसल्स में, बॉडी के अंदर 100% इन्फ्लेमेशन होती है और हमें खर्राटे से बचना चाहिए। क्यों? क्योंकि रात में हमें 100% हीलिंग स्टेट में जाना है। यदि आप नहीं जा पाते तो फ्यूचर में आप मैक्सिमम डिजीज़ेस को इनवाइट कर रहे हैं। आप यहाँ तक कि ऐसे खर्राटे वालों का मूड स्विंग और बिहेवियर में, डे टाइम में मैंने बिहेवियर चेक किया है, बहुत एक्सट्रीम फ्लक्चुएशन होती है, एक्सट्रीम अप और एक्सट्रीम डाउन होते हैं। क्यों? क्योंकि बॉडी के
ऑर्गन्स जब रिलैक्स्ड नहीं है तो कोई भी चीज जब बाहर का मैनेजमेंट होगा उसमें मैनेजमेंट कर ही नहीं सकता, वो इरेटिक हो जाएंगे, एक्सट्रीम अप एंड डाउन हो, मेंटली, फिजिकली, इमोशनली। उनका बाउल मूवमेंट, उनका पाचन, निष्कासन, इवन की यूरिनेशन, ये सब डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस पूरी तरह से ध्वस्त हो जाता है। यहाँ तक कि जो उनकी कफ निकालने की प्रवृत्ति होती है वो भी कम हो जाती है। तो इससे बचने की ज़रूरत है। इसमें प्राणायाम, धारणा, ध्यान, ये सब करने की ज़रूरत है। एक अच्छी लाइफ स्टाइल की ज़रूरत होती है।